हेलो गाइस, गुड आफ्टरनून, वेलकम बैक। मैं सिर्फ ऑटो नहीं थी जिसकी चेंजेस हम कर रहे थे और इसका साइड का खंभा और दरवाज़ा कर रहे थे। देख सकते हैं इसमें इसकी बॉडी लग गई थी कल ही और इसको स्टार्ट भी कर दिया हमारे सोहेल भाई आज ने आज यानी मैकेनिकल काम हो गया इसमें, बाकी बस अपना अपना काम बचा है। ओके गाइस, इसका मेड गार्ड लगाने का है। अभी ये दरवाजे में हल्का सा ड्रिलिंग का काम है, इसको कंप्लीट करना है, ये दरवाजे को कंप्लीट करना। बट अभी मैं खंभे को रिपेयर कर रहा हूँ। ओके गाइस, देख सकते हैं खंभा रिपेयर करने के बाद में दरवाज़ा कंप्लीट करके साइड छोड़ देंगे गाड़ी को, ताकि पेंटर लोग लग जाए इसमें काम करने लगे। फिर उसके बाद में डाले को रिपेयर करेंगे। ओके गाइस, जैसा भी होगा नेक्स्ट वीडियो में अपडेट कर देगा। गाइस मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मेहनत मेरी रहमत, आपकी प्यार, आप सबका।